रिवर इन फ्लड। और इस वक्त सियालकोट में निचले दर्जे का सैलाब है दरियाए चनाब में। आज 29 जुलाई 2022 है और इस वक्त एक अवाम का जमे गफ़ीर हैडनाला पुल के ऊपर मौजूद है और इस वक्त एक बड़ा रश है और बहुत सारे लोग दरिया को विज़िट करने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि ठाठे मारता हुआ पानी, तुंदो तेज़ पानी की लहरें और इस वक्त सैलाबी कैफियत आपको नज़र आ रही है। तकरीबन 1.25 लाख क्यूसेक के करीब पानी इस वक्त हिंदुस्तान से और कश्मीर से पाकिस्तान में सियालकोट के मुकाम पर एंटर हो रहा है। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स दें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल ईडन गार्डन टाइम्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को भी दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बार वक्त मिल सकें। इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी इसी तरह की खूबसूरत वीडियो के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।